नमस्कार प्राइम न्यूस 24 में आपका स्वागत है और मैं हूँ अग्रिमा जादौन और खबर यूपी के गॉंडा जिले से है दहेज कमी के कारण पतनी की निर्मम हत्या यूपी के गॉंडा जिले के अंतरगत तहसील करनेल गंज थाना का ट्रा बजार गॉंडा के ग्राम बेहडा बस भरिया के निवासी है प्रार्थनी की पुत्री ननकई की शादी 13 जून 2019 को कनहिया लाल पुत्र राम शंकर निवासी ग्राम ठाको राम पूर्वा तिलका चांदी के साथ हुई थी दिनाख 6-7 2020 को विपक्षी गड़ कनहिया लाल पुत्र राम शंकर राम शंकर पुत्र अग्याच श्रीमती देवी पुत्री राम शंकर वा तेल मा पुत्र राम शंकर निवासी उपरोक्त ने कम दहेज को लेकर पुत्री को मार डाला घटना की सूचना कटरा थाने पर की गई है जिस पर मुकद्मा अपराज संक्या 147-2020 धारा और अभियुक्त कनहिया लाल पुत्र राम शंकर की गिरफतारी अन्य अभियुक्त की गिरफतारी कई प्रार्थना पर्त दिया श्रीमान जी शेत्री अधिकारी करनल गंज दौरा जान बूचकर अभि तक अभियुक्त गंड की गिरफतारी नहीं की जा रही है विपक्षीगण प्रार्थवीव उसके परिवार को मुकदमा में सुला करने की बात को लेकर बार-बार दवाओं की बात को लेकर बार-बार दवाव बना रहे है श्रीमान छेतरा अधिकारी महोद अभियुक्त गंड धन बल्व राजनितिक दवाव में आकर गिरफतारी नहीं कर रहे है अतह श्रीमान जी से प्रार्थना है कि मुकदमा अप्रोक्त में बचे हुए अभियुक्त गंड की गिरफतारी शीगर कराकर प्रात हुई वा उसके परिवार की जान माल की सुरक्षा प्रदान करने की करपा की जाए अतह धनकी बढ़ती हुई लालच में एक लाक नगद वा सोने के चैन वा वाशिंग मशीन ना पाने के कारण हत्यारों ने मासूम पत्नी की हत्या कर दी प्राइम नीज 24 के लिए स्टेट ब्यूरो राजकरन अकेला के साथ शिवचरन रावत की रिपोर्ट किस बात को लेकर मारने वाले आपके लड़की के क्यों लगते हैं पती लागा था है सास ननद काहिग लिए मारी नहां कुछ जानकाईदी है आपका आ अग्यारिक लेव घटना सब्सक्राइब है और यह एक लाग नगत मांगा दहेज गरते यह नहीं काहिए आपको खागा देखने मारी भगाय देता हैं घटना का सूचना आपको कैसे मिला थोचना काम मेह असे वह थोड़र आ थोड़र आवा थोड़र थो यहां वहा गयो अगर शुला नहीं करोगे तो? अगर लड़का मारा दूका मारा अच्छा आप क्या चाहते हो? हम लोकों के इफटारी हो जेल जाएं हाँ जेल जाएं इस समय कहाँ है आप गोंडा इसकी अहाँ इसकी साहिए अच्छा न्याए मांगने के लिए हाँ ठीक मार अ करें । इसकी अर्चा शॉक्छा रड़का याँ उन्याएं अगर को एगन के लिए एक जवाँ यह जाएं जाएं अगर जाएं झाल झाल